અમદાવાદ ખાતે હિટાચી ગ્રુપની કંપની ગ્લોબલ લોજિક દ્વારા નવી સુવિધા સાથે વિસ્તરણની જાહેરાત કરવામાં આવી છે ડિજિટલ પ્રોડક્ટ એન્જિનિયરિંગ લીડર ગ્લોબલ લોજિક અમદાવાદ ગુજરાતમાં એક નવી સુવિધા શરૂ કરી રહી છે જે તેની વિસ્તરણ વ્યૂહરચનામાં નોંધપાત્ર પગલું દર્શાવે છે હબ એન્ડ સ્પોપ મોડલને અપનાવીને કંપનીનો હેતુ તેના કર્મચારીઓને મજબૂત કરવા હાઈપર લોકલ પર જવાનો અને સમગ્ર શહેરોમાં તેની વધુ આગળ સુધી વિસ્તરવાનો છે સ્થાનિક પ્રતિભાનો ઉપયોગ કરીને લોજિક વ્યૂહાત્મકમાં વૃદ્ધિ અને પ્રાદેશિક બજારોમાં તેની હાજરીને વિસ્તરવા માટે પ્રતિબદ્ધ છે જેના ભાગરૂપે કંપનીએ તાજેતરમાં હૈદરાબાદના મહબૂબનગરમાં તેની પ્રથમ સેટેલાઇટ ઓફિસ શરૂ કરી હતી આ આયોજિત ઉદઘાટન સમારોહમાં લોજિકના ગ્રુપ ઉપપ્રમુખ અને મેનેજિંગ ડિરેક્ટર એશિયા પેસિફિક પિયુઝા લોજિકની પેરેન્ટ કંપની હિટાચીનના વરિષ્ઠ પદ અધિકારીઓ સાથે ઉપસ્થિત રહ્યા હતા આ ઇવેન્ટ લોજિક માટે એક મહત્ત્વપૂર્ણ સીમાચિહ્ન રૂપ છે કારણ કે તે ભારતમાં તેની હાજરીને સતત મજબૂત બનાવી રહી છે નવી સુવિધામાં 50 બેઠકની ક્ષમતા છે અને તે નવીનતા અને તકનીકી પ્રગતિ માટે હબ તરીકે સેવા આપશે. અમદાવાદમાં નવું ઇનોવેશન પેડ ઓટોમેટિવ, હેલ્થકેર, ટેલિકોમ્યુનિકેશન અને ટેકનોલોજી સહિત વિવિધ ઉદ્યોગોના ગ્રાહકોને એન્ડ-ટુ-એન્ડ ડિજિટલ પ્રોડક્ટ એન્જિનિયરિંગની સેવાઓ પ્રદાન કરવા પર ધ્યાન કેન્દ્રિત કરશે. सर आपका परिचय और खास करके आज जो प्रेस मैच आयोजित की गई है उसके बारे में कुछ अपना आपको uh, मैं पीयूष झा हूँ ग्लोबल लॉजिक जो एक सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट सर्विसेज कंपनी है इसका इंडिया और ए का एन जी और आज हम अहमदाबाद में एक नया सॉफ्टवेयर सेंटर शुरू कर रहे हैं जिसको हम इनोवेशन पैड कह रहे हैं यहाँ पर बहुत सारा इनोवेशन का काम होगा पिछले दो तीन साल से हम uh, सोच रहे हैं कि हम अहमदाबाद में एक प्रेजेंस uh, शुरू करें क्योंकि यहाँ काफ़ी अच्छे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हैं और काफ़ी अच्छा सॉफ्टवेयर टैलेंट है इस टैलेंट को काफ़ी बार अच्छा काम करने के लिए दूसरे बड़े शहरों में जाना पड़ता है और ग्लोबल लॉजिक का अपना प्रेजेंस इंडिया के दस शहरों में नोएडा गुड़गांव साउथ में चेन्नई हैदराबाद बेंगलोर वेस्ट में पुणे नागपुर में हम प्रेजेंट हैं और हम ये कोशिश कर रहे थे कि हम ऐसे शहरों में जाएँ जाएँ जहाँ पर हम अभी नहीं हैं और इन शहरों के टैलेंट को जिनको दूसरे शहरों में जाकर काम करना पड़ा है, वो नहीं करना पड़े इसलिए अहमदाबाद को हमने चुना आ, हमें लगा कि यहाँ पर बहुत अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेजेस हैं आ, बहुत अच्छा टैलेंट है और हम सब साथ में मिलकर बहुत अच्छा काम कर सकते हैं यहाँ हिटाची का भी बहुत सारा प्रेजेंस है और ग्लोबल लॉजिक और हिटाची मिलकर यहाँ काफ़ी अच्छा काम कर सकते हैं इसलिए आज हमने एक डेढ़ लोगों का सेंटर यहाँ शुरू किया आ, और हमारी इच्छा है कि हम बहुत तेजी से इस सेंटर को बड़ा बनाएं आप सबके सहयोग की बहुत अपेक्षा और आशा है थैंक्स फॉर कमिंग ओके। बट वी ऑल्सो नोटिपिकल सॉफ्टवेयर सर्विसेज जैसे किसी बैंकिंग का अगर सॉफ्टवेयर इन्फ्रास्ट्रक्चर मैनेज करना है तो वो काम ग्लोबल लॉजिक नहीं करती है ग्लोबल लॉजिक दूसरी कंपनीज के प्रोडक्ट्स बनाती है जैसे अगर आपने मैकडोनल्ड के रिसेंट क्यूआस्क देखे हैं जहाँ पर आप जाके कोई किट जाके अपना बर्गर बना सकता है आप जाके वहाँ कंफिगर कर सकते हैं कि बर्गर में ये लेना चाहिए ऐसा वाला नहीं तो ग्लोबल वाली वैसे वाला बनाती है या अगर किन्हीं के बच्चे पी की बुक्स पढ़ते हैं पी के बुक्स आजकल ऑनलाइन मिलने लगे तो पी जो एक बुक सेलिंग कंपनी थी दस साल पहले वो अब लगभग पूरी ऑनलाइन कंपनी बन गई है उस कंपनी को बुक सेलिंग से ऑनलाइन से लाने का पूरा काम ग्लोबल लॉजिक तो ग्लोबल लॉजिक ने वो सॉफ्टवेयर प्लेटफॉर्म बनाया जिसपे टीचर्स आके अपने लेक्चर्स रिकॉर्ड करते हैं अपने टेस्ट रिकॉर्ड करते हैं।